दोस्तों नमस्कार। देख, आज बना रहे हैं हम जुकाम के लिए बहुत बढ़िया पैटर्न फार्मूला। और ये 100% गारंटी से फार्मूला है दोस्तों। ये इसका रिजल्ट 100% आता है। अंग्रेजी की दवाइयाँ खा खा के परेशान हो जाते हैं लोग। तो मैं आपको बता रहा हूँ सिंपल सी इजी ट्रिक। दोस्तों ये है लबेड़ा। लबेड़ा ये हमने लिए। ये छोटे छोटे पाँच, चार पांच पत्ते। ये ये इस तरह से हम तोड़ लेंगे। ये डाल दिए हमने इसको तोड़कर। ये ये जुखाम कैसी भी हो, खांसी हो, बलगम हो और सर में दर्द हो, बुखार हो, ये सब आपके काम में, ये सब काम में आएगा आपके। और दोस्तों ये है अमरूद के पत्ते। ये देख लीजिए अमरूद के पत्ते। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमने पत्ते तोड़े, हमने पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमने इसमें डाले। और अब ले लीजिए लिप्टिस के पत्ते। ये लिप्टिस के पत्ते हमारे बलगम जो होता है, फेफड़ों के अंदर खांसी होती है, नज़ला होता है, जुखाम, और इस तरह से ये हमारे लिए रोकथाम करेंगे। ये सब गर्म चीज़ें होती हैं और अंग्रेजी से कोई फ़ायदा नहीं होता, सिर्फ नुकसान के। इसका असर बहुत बुरा पड़ता है दोस्तों। और ये आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से और ये वनस्पतियों द्वारा ये हमारे सब रोगों काम में आएंगे। ये इस तरह से हमने तोड़ लिए और ये भी इसमें डाल दिए। अब ले लीजिए ये चुटकी भर एक थोड़े से गेहूँ हमने लिए, वो भी साफ़ सुथरे। और इसको देख लें कहीं गंदे गेहूँ तो नहीं है, साफ कर कर तब डालें। ये ये गेहूँ भी आपका गर्म है, ये हमने डाले। अब ले लीजिए एक चम्मच अजवाइन। ये अजवाइन, ये देख लीजिए अजवाइन है ये। और दोस्तों आपका ये फार्मूला तैयार। ये ये आपका ये फार्मूला तैयार दोस्तों। ये चाहे बड़े खाएं, बूढ़े खाएं, बच्चे खाएं, पिएं इसको, सबके लिए फ़ायदा। और और हमने इसमें डाला कुछ पानी। ये ये पानी हो गया। अब इसको हम खोलने रखेंगे दोस्तों इसको। कितना तेज है वो फूल की रोटी।